सो गाइस धूप ली जा रही है सुबह सुबह मस्त। इसका नाम है राजू। ये हमारी बिल्डिंग का गार्ड है। एक्चुअल गार्ड तो यही है, किसी को नहीं आने देता। व्हाट्सअप गाइस, आई होप आपको हमारा करण औजला का कॉन्सर्ट व्लॉग अच्छा लगा होगा। आई नो हम काफ़ी लेट हो गए थे उसको डालने में, बट जैसे हमने करण औजला को देखा कि उसने अपना व्लॉग निकाल दिया है, आई होप आपने उसका भी व्लॉग देखा होगा। बहुत मस्त व्लॉग था। करण औजला का भी व्लॉग आया था, कॉन्सर्ट व्लॉग। तो मैं क्या, चल हम भी डाल ही देते हैं, अब आ ही गया टाइम। एंड वेलकम बैक गाइस, थर्ड व्लॉग में हमारे। आज का आपको बता दिया था हमने, जैसे कि अब डिस्कस कर लिया है, कि हम दोबारा कर रहे हैं। दोबारा बताए थे। सो अगर आपने हमारा पिछला व्लॉग नहीं देखा, हम लास्ट व्लॉग में गाड़ी धोने के लिए गए थे, बट गाड़ी वॉश नहीं हो पाई थी नहीं हमारी। हो पाई थी, और अभी जितनी गंदी थी उससे डबल गंदी हो चुकी है। सो आज का एजेंडा रहेगा कि सबसे पहले तो इसको गाड़ी वॉश वॉश। करना है। और सो अभी क्या है, ये रोड वन वे है और जो वॉश वाला है वो अपोजिट साइड होता है। हमको क्या करना होता है, जिम को क्रॉस करके फिर पूरा चक्कर मार के आना पड़ता है वापस, चेक करने के लिए कि गाड़ी वॉश हो सकती पहले है। यहीं साइड को लगा के, अभी हम यहीं पे थोड़ा साइड पे लगा के पहले एक बार पूछ आएंगे कि वहाँ पे है, मतलब अभी हो भी जाएगी वॉश की नहीं, वरना हम कहीं और ही देखते हैं वॉश कराने के लिए। तो जैसे कि लास्ट ब्लॉग में आपने देखा था कि मैंने और अंचित ने पिन्नी खा के अपना मस्त वर्कआउट करना शुरू किया हुआ है। प्री वर्कआउट तो जो है वो बेकार ही है, बट उसमें हम दो प्री वर्कआउट मिक्स करके ले रहे हैं। धोनी। अगर उसमें एक चीज़ वो है, ट्रिक है, मैंने कल चेक की थी। हाँ अगर तू 1.5 स्कूप लेता है ना, हाँ, डायरेक्ट डायरेक्ट तो हिट करता है। डायरेक्ट नॉट लाइक ड्राई स्कूपिंग, हाँ, बट डायरेक्ट इन अ वे फुल 1.5 प्रॉपर लेगा थोड़ा सा एक बंदा। इतने से कोल्ड वाटर में चटा। हाई कॉन्सेंट्रेशन पे बनाना हाँ। है। तो अभी आज लगाने वाले हैं लेग्स, हम बहुत तगड़ा लेग का वर्कआउट करने वाले हैं। एंड उसके बाद वापस जाते टाइम हमारे घर के पास ही मॉल है, तो हम सोच रहे हैं थोड़ी बहुत ही ग्रॉसरी शॉपिंग की जाए। ज़्यादा सामान तो लेने को नहीं है, बट छोटा मोटा जो भी हमारे पास बचा नहीं है वो हम दोबारा से लेते हैं। पहुंच चुके हैं हम यहाँ पे, और वो सामने शोरूम है। शोरूम नहीं, क्या बोलते, साफ सफाई वो भाई है नहीं कोई गाड़ी। हाँ भाई, तू जाके आए एक बार। तो मैं सो गाइस, वो जगह है राइनो करके नाम है, यहाँ पे उन्होंने ये लगा रखा है हमारा गाड़ी के आगे। काफ़ी अच्छे तरीके से गाड़ी वॉश करते हैं, तभी हमने एक स्पॉट ढूंढ लिया है। आई होप वो बोल दे हो जाएगी। चलो शुक्र है। फाइनली गाइस, आज जितनी गंदी गाड़ी को जितनी गंदी रखी है उसको साफ सुथरा देखने वाले हम। अपनी गाड़ी लगाते हैं मस्त अंदर। सो अभी अपनी गाड़ी हम यहाँ रख के जा रहे हैं, एंड मस्त अभी वर्कआउट करते हैं। फिर वर्कआउट करने के बाद यहाँ पे PPF हो रहा है गेस, और वर्कआउट करने के बाद देखते हैं कैसी लगती है ये। 1 2 3। सो गाइस, आप भी हम लगाने वाले हैं लेग्स, एंड वार्म अप सेट कंप्लीट हो चुका है। वार्म अप सेट है। क्या वार्म सेट है अभी? हाँ, तो 60 kg हमारा वार्म अप सेट है। 70 स्टार्ट करेंगे, 70 80 90 100 जाएंगे। 100 तक ही जाएंगे आज। और 100 के बाद फिर आज हम अपना सोमो डेडलिफ्ट से मारने वाले हैं। आज फिर से मारेंगे, तो सोमो डेडलिफ्ट से मारते हैं। तो करते हैं गाइस शुरू वर्कआउट। आज चड्डी नहीं पहने हो ना, सब पता चल रहा है। यूजुअली हम स्क्वाट्स लगाने के बाद एक्सटेंशंस करते हैं, और अभी ऑलमोस्ट जिम खाली हो चुका है। ये सेट लगा के अभी जितना हैवी हो सकता है उतना अपना हैवी एक्सटेंशन रखने वाले हैं अपन। सो गाइस, वर्कआउट हो चुका है अपना कंप्लीट। काफ़ी सही वर्कआउट था। बॉडी रेस्ट मांग रही है, सो प्रॉब्ली कल रेस्ट ही लेने वाले हैं। अभी देखते हैं हमारी दोनों अच्छे से नहा धो के तैयार हो चुकी है कि नहीं। Let's see। हाँ, स्क्रैचेस है। व्हीकल तब इमीडिएटली करवाना बहुत सही रहता है। हाँ। अभी करवाएंगे तो ऑलरेडी दो काफ़ी सारे स्क्रैचेस है, हाँ, तो एक बार डिटेल करके वी कैन ट्राई टू डू इट। डेंट्स तो नहीं है, स्टोन चिपिंग तो नहीं है, PPF वी कैन डू इट।
But then yeah, if you're okay with the budget, we can go ahead. कितना बजट है? So Now thing is we like just- PPF कर लोगे ना सर. हाँ. PPF करने के बाद क्या है इसमें carefree maintenance. Carefree maintenance. You don't have to be worried about Kami coating करने के बाद अगर 1 साल भी कराओ, 2 साल भी कराओ, 5 साल का भी कराओ, so you'll have to maintain that. It's not gonna give you any protection. अब बस मुझे WhatsApp कर दो क्या चाहिए. ठीक है. I'll just save the number and I'll just stay in touch. लाइक उनको काफ़ी कुछ करवाना है, लाइक इवन हेडलाइट्स चेंज करवानी है ऑल दैट. You can see up other page also, Lumia Concepts. हाँ. कार का जो आपने रूफ मार्कर्स लाइट देखा था वो बनाए थे हम. सो गाइज काफ़ी अच्छे से क्लीन तो कर दिया है नो. अभी इसको प्रॉपरली एक जगह पे लेके जाते हैं एंड देन विल शो यू कि क्या सीन है, कैसे है, क्या करना है. इसको बिफोर एंड आफ्टर का शॉट बाहर जाके लेते हैं बिकॉज अभी आगे आप देख सकते हो ट्रैफिक कितनी है. हाँ भाई साहब, इन्होंने हमारे लिए भी जगह खाली करी है तो यहाँ से निकलते हैं, फिर आराम से व्लॉग बनाएंगे. तो गाइस लेग वर्कआउट लगा के जो गंदे वाला टायर्ड हो चुके हैं मैं रंजित, मतलब आवाज़ ही चली जा चुकी है हमारी, इतना गंदा और टायर्ड. इस बार का पुश पुल डे ऐसा प्रॉपर है. पहले हमने प्रॉपर डेडलिफ्ट वो अपना बैक लगाया अच्छे से, फिर चेस्ट लगाई है, फिर लेग्स लगाई हैं. हाँ. और अभी बॉडी रेस्ट मांग रही है. बेटर रहता कि हम आज रेस्ट डे लेके कल वर्कआउट कर लेते हैं, बट आज पुश लगाई किया, आज पुश किया काफ़ी. आज काफ़ी पुश करा वर्कआउट और लेग्स लगा के मोस्टली एक डे ऑफ ले लेंगे है ना. एंड उस डे ऑफ को प्रोडक्टिव बनाने के लिए हमारे पास एक न्यूज़ भी है कि हम हाँ वहाँ पास थोड़ा अपने एनवायरनमेंट चेंज करने वाले हैं. यस. एंड वो एनवायरनमेंट चेंज हमारा बैकग्राउंड हमने जो हमको काफ़ी टाइम से हमारे व्लॉग्स देखते आ रहे हैं उनको पता होगा कि मैं और रंजित कॉलेज टाइम पे व्लॉग्स मतलब बनाने शुरू करे थे. थोड़ा सा कंसिस्टेंट रहने लगे थे बट देन वी कम्प्लीटली टर्न इट ऑफ. अभी दोबारा से शुरू करने का प्लान बना है. तो इस घर में आई गेस हम 1.5 साल ऑलमोस्ट 1 साल 4 महीने ऐसा कुछ है ना, 1.5 साल के राउंड कह लो, राउंड ऑफ करके 1.5 ईयर रुके हैं. तो हम इस घर में ऑलमोस्ट 1.5 साल रुके हैं. बट जिसने मैंने पुराने व्लॉग्स देखे होंगे उनको पता होगा कि जब हम शिफ्ट कर रहे थे वो अपने फर्स्ट हाउस इन बैंगलोर से सेकेंड पे, तो ये जो ओनर्स थे इन्होंने डॉग को लेके काफ़ी कुछ बोला था, काफ़ी कुछ सीन हो गया था कि ऐसा है वैसा है वैसा है. बट देन वी टोल्ड कि हमारा डॉग बहुत शांत है. मतलब जिस बिल्डिंग में अभी हम रहते हैं उस बिल्डिंग में अकेला सिर्फ हमारे पास डॉग है. एंड यू ऑल्सो नो गाइस जो बैंगलोर में रहते हैं कितना मुश्किल है बैचलर्स को घर मिलना, प्लस आपके पास डॉग भी हो. तो हम वैसे बैचलर्स आप नॉर्थ इंडियन हो. तो हमने जब शिफ्ट किया था तो आपको पता होगा कि लाइक हमने वो क्लिप डाली हुई थी कि डॉग्स के बारे में, मतलब हमारे डॉग के बारे में क्या क्या बोल रहे थे. एनीवेज फिर हम काफ़ी देर तक अपने मतलब काफ़ी समय निकाल लिया हमने कैसे जैसे तैसे करके. बट धीरे धीरे करके वो घर एकदम को छोटा लगने लग पड़ा काफ़ी, बिकॉज जिमी भी है और फिर क्या कहते हैं. सो प्रॉब्लम सर ये थी कि हमको बीच में इन्होंने एक बार निकलने को भी बोल दिया था. देन वी स्टार्टेड सीइंग हाउसेस कि यार अब शिफ्ट करना है. तो वी आर लुकिंग फॉर अ प्लेस राइट नाउ. बट अभी हम एकदम बहुत जल्दी फाइनलाइज करने वाले हैं कि हमने कहाँ शिफ्ट करना है. अभी हम मैं रंजित आ चुके हैं मॉल में, जैसे कि आप देख सकते हो. अभी हम गाड़ी पार्क करने वाले हैं, पार्क करने की जगह ढूंढ रहे हैं मॉल के अंदर. So, हम आ गए हैं मॉल में और अभी हम थोड़े लेंगे अपने घर का सामान. आपको बताते हैं क्या क्या लेना है हमने. मिलते हैं आपको अंदर. उसको अगर आप लोग सस्ते में ग्रोसरी लेना चाहते हैं तो कृपया करके मॉल में शॉपिंग करने ना आए. सो गाइस बहुत ऑकवर्ड हो रहा है. अर्शित के पीछे एक लड़की है जो देख रही है बार बार. तो 70% फ्लैट ऑफ अजॉटे लोअर ग्राउंड फ्लोर. पैकेट ले रहे हैं हम स्ट्रॉबेरी. सो गाइस पहला पैकेट ले रहे हैं हम स्ट्रॉबेरीज जिसका प्राइस आप देख सकते हो. सस्ती पड़ रही है ना. सस्ती हो रही है. सबसे खतरनाक चीज़ें तो ये हैं भाई, ये है खतरनाक चीज़ें तो. डोनट, कपकेक, पेस्ट्रीज, मफिन्स. ओ माय गॉड. नहीं सो गाइस अभी हम आए तो थे ग्रोसरी शॉपिंग करने के लिए, बट जस्ट रियलाइज़ किया कुछ ग्रोसरी जैसा कुछ है नहीं लेने को. तो प्रॉपरली लेंगे जब एक बार राशन ख़त्म हो जाएगा. हम एक प्रॉपर प्रोसेस जैसे कि हम जो बात कर रहे थे कि हमारा एनवायरनमेंट चेंज होने वाला है तो हमको बहुत सारे काम करने पड़ेंगे. सो दैट्स वाई हम थोड़ा टायर्ड भी दिख रहे हैं क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमको इधर से उधर करनी है. ऐसा ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा काम है करने को, जो कि अच्छी चीज़ भी है कहीं ना कहीं. लाइक वी हैव सो मच टू डू. ऐसा नहीं लगता कभी कभी कि यार 24 घंटे आपके पास, लेकिन वो भी बहुत कम पड़ रहे हैं भाई. हाँ
तो वो वाली फीलिंग आ रही है। तो हम शिफ्टिंग की बात कर रहे थे बेसिकली, तो हमारा एनवायरनमेंट चेंज होने वाला है, बेसिकली हम शिफ्ट करने वाले हैं। हाँ, हमारा भी मेन मोटो ये है कि अब हम यहाँ से निकलें बाहर और अच्छी जगह शिफ्ट करें। सो अभी हम ढूंढ रहे हैं काफ़ी टाइम से घर, और कल भी हम एक घर देख के आए थे, काफ़ी अच्छा घर लगा हमको वो वाला, और आई वी आर जस्ट विशिंग कि हमको वो वाला घर मिल क्योंकि जाए। एक तो चीज़ वो है कि हमारी लोकेलिटी में ही है वो, जहाँ हम रहते हैं आसपास ही है। बहुत सारी अच्छी चीज़ें होने वाली है उसमें, लाइक पार्किंग हो जाएगी, जिम के लिए अच्छी स्पेस हो जाएगी, अपना एक स्टूडियो बन जाएगा, सो मैनी थिंग्स जो कि एग्जैक्टली प्लेस पे बैठ जाएंगी अगर वो घर मिलता है तो। बट एनीवेज उसके लिए एक्साइटमेंट भी है थोड़ा, वो चेंज जो आप होता है ना, कंफर्टेबल जोन में होते हो, अब आप थोड़ा अनकम्फर्टेबल जोन में जाने वाले हम, सारी चीज़ें हैं ना, तो वो भी एक थोड़ा सा कहीं ना कहीं रहता ही है। तो उसको अडेप्ट करने के लिए थोड़ा वो हो रहा है। हमारे पास बहुत कम टाइम है, अगर हमको चेंज करना है तो हमको फेब से चेंज करना पड़ेगा एनी हाउ। अगर हम रुक गए फेब में भी तो हमको इसी घर में 1 महीना और नहीं रुकना है, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि वहाँ रुक के वहाँ रह के हमारे काम थोड़े स्लो हो रहे हैं। कहते हैं उस घर पे जाके अपनी ग्रोथ ही एकदम स्टेगनेंट से हो गई थी, बट यार अभी तो हम एकदम ना नेक्स्ट लेवल पुश के साथ नए घर में जाने वाले हैं, कि आपको पता लग जाएगा कि हमको वो घर मिलता है नहीं मिलता। अगर घर मिलता है नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक जब तक हम ये वाला व्लॉग डालेंगे आई गेस तब तक हमको पता लग चुका होगा कि क्या सीन है क्या नहीं। नेक्स्ट व्लॉग में हम अनाउंस करेंगे कि मिला है कि नहीं मिला है। टेम्पटेशंस के पास हम अवॉइड करते हैं यूजुअली जाना, कि ऐसी ऐसी टेम्पटेशंस हैं ना, और ओ माय गॉड जिम जैम्स पॉप्स पता नहीं कैसे ना, कभी खाए नहीं, सब खा रखा है, सब खा रखा है जा रहे हैं वापस। एंड बास्किन रॉबिन्स लेनी है क्या? रॉबिन में जाके आइसक्रीम खिलाऊँ। किसको खिलाएगा आइसक्रीम? किसको खिलाएगा आइसक्रीम? कोई नहीं खिलाने वाला। इस ज़माने में आपको खुद को कमा के खुद को आइसक्रीम खिलानी होती है। That's how you win in life। ये किसके ले रहा है फिर? सब अपने लिए। सो हे गाइस, गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सारे? आई होप सब बढ़िया होंगे। जैसे कि आप देख सकते हो हम हैं जिम की बेसमेंट में, और आज हम बाइसेप लगाया हमने, देख सकते हो। अच्छा, जैसे हम सुबह उठे मॉर्निंग में, हमको फ़ोन तो आया है, आज हमें पता लग जाएगा कि हमको मिलेगा कि नहीं मिलेगा। पहली चीज़ तो ये, क्योंकि दो टेनेंट्स मतलब एक और बंदे हैं जो फ़ोन मार रहे हैं कि हमको वो चाहिए, तो अभी नेगोशिएशन से चलेगी, तो वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट कि हमको मिल जाए। क्योंकि एंड एक और चीज़, आज हम सुबह उठे थे और हमको पता चला कि जो हमारी बाइक है उसकी बैटरी ख़राब हो चुकी है। एंड दिस इज़ नॉट द फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ हमारे साथ, दिस इज़ थर्ड फोर्थ टाइम जो कि हम बैटरी चार्ज करते हैं, फिर यूज़ करते हैं, फिर एक दिन ना यूज़ करो तो फिर ख़राब हो जाती है वो। प्रॉब्ली शायद हम ज़्यादा यूज़ नहीं कर रहे हैं इस वजह से। एंड जब से थार आई है तो हम प्रेफर कर रहे हैं कि हम गाड़ी में जाएँ, क्योंकि थोड़ा कंफर्ट हो जाता है। बट नाउ वी आर थिंकिंग कि एटलीस्ट जिम जाने के लिए हम जल्दी जल्दी हमारे काम हो। तो अभी हम जाएंगे और अपनी बाइक को देने जाएंगे। नहीं हुआ क्या, हम सुबह जिम आने लगे थे, हमारी बाइक बंद हो गई, तो अभी तो हम आ चुके हैं जिम और अभी हम बाइक देने जाएंगे। गाइस थोड़ा सा एक माइक का इशू आ रहा है। क्या हो गया, जब हम थार में वॉश के लिए दी थी हमने, जैसे मैं गाड़ी हमने खोली और वो माइक नीचे गिर गया, तो आपको आवाज़ थोड़ी ब्लर आएगी, जो अभी आपने सुना होगा। बस ये व्लॉग है जहाँ पे आपको थोड़ा बियर करना पड़ेगा, उसको नेक्स्ट व्लॉग में प्रॉपर सीन होने वाला है। अभी बाइक देने के बाद एक बार जिमी से मिलते हैं और जिमी को थोड़ी सी न्यूज़ देते हैं कि हम शिफ्ट करने वाले। थोड़ा सा उसको बताता हूँ कि जिमी हम नए घर में जाने वाले हैं, ऐसा मैं बोलता हूँ। बट एक बार न्यूज़ तो आना चाहिए बस। मतलब हमको लग रहा है कि हमको मिल जाएगा, इंट्यूशन तो आ चुकी है, प्रॉपर लग रहा है। लेट्स गेट द फाइनल कॉल। चलो अब मिलते हैं जिमी में जाके। सो गाइस हम आ गए हैं रॉयल एनफील्ड शोरूम में। मैं आपको एक बार बाइक स्टार्ट करके दिखाता हूँ। देखो कुछ भी फ्यूल, कुछ भी किलोमीटर्स, कुछ भी शो नहीं हो रहा। गाइस अभी हम आ गए हैं शोरूम में और बैटरी ख़राब है ना, पता नहीं चलेगा। बैटरी नहीं चल रहा तो नहीं दिखेगा कितना किलोमीटर चला। मिनिमम तो ऐसे पता है 3,000। और अब कंसल्टेंट को बुला दो, उनको बस ये पकड़ाना है, कुछ चेक नहीं करवाना। आएगा। तो अभी हम इसको 2 किलोमीटर धक्का मार के लेकर आए हैं। इतनी 200 किलो की बाइक को धक्का मारना, इट्स नॉट एन ईजी टास्क। एंड दिस इज़ द 5th टाइम वी आर कमिंग। हमारी बैटरी ख़राब हो चुकी है, तो अभी इंश्योरेंस वाले रिप्लेस कर देंगे। थैंक गॉड बैटरी जो हमारी उसमें थी अंडर इंश्योरेंस। तो अभी देखते हैं क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं। यार नाम तो गलत लिखा हुआ है,
थोड़ी इस बार ठीक हो जाए अच्छे से। कितने लोग आते हैं सुबह सुबह भाई, और वीकेंड भी नहीं, आज है भी फ्राइडे। Today not possible. नॉट पॉसिबल। Check and update. ओके थैंक यू। सॉरी? I will update the status by evening, sir. I consult with the manager. Okay. So mostly they will change the battery, no, because it's not happening. Signature, sir. HR में number पे बात कर। Okay. So guys, thank you for watching our vlog till here. And one important news, जिस कॉल की हम वेट कर रहे थे वो आ चुकी है। एंड हमको वो घर मिल गया है। एंड हमारे घर के सबसे अच्छी बात क्या है कि वो ज़्यादा दूर नहीं है जहाँ पे हम ऑलरेडी रह रहे थे। उसी लोकेलिटी में ही है, थोड़ा सा लाइक कुछ 1-2 किलोमीटर के आसपास के रेडियस में ही है। तो हमको ज़्यादा मुश्किल मोस्टली नहीं है। ये इसके लिए हमने शिफ्ट किया मोस्टली हमारा। So guys, that's it. And एक इस चीज़ के लिए हम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं। ऐसा लग रहा है कि अब बहुत ज़्यादा काम आने वाला है हमको। तो बट एनीवेज थिंग्स शुड मूव ऑन नाउ टू न्यू प्लेस जिमी। तो अभी हम जिमी के बहुत मज़े होने वाले हैं गाइस। अपने घर में जा रहे हो? अपने घर में जाओगे? जिम्मी अपने घर में जाओगे? जिमी तो नए घर में चला जाएगा, घूमी करेगा। तो दैट इज़ इट गाइस, थैंक्स फॉर वाचिंग एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब आवर चैनल। बहुत यहाँ पे बोल दो, वो देखो अभी बोल। सो गाइस बहुत तगड़े व्लॉग्स आने वाले हैं। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब आवर चैनल। एंड देख सकते हैं जिमी बहुत ज़्यादा थक चुका है वॉक कर करके। तो अभी हम ऊपर जाएंगे और जिमी बोल रहा है स्टे ट्यून्ड एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल। दैट्स इट गाइस, बाय। बाय। ये बैठ